Hello and welcome to Chanakya's Academy. I'm Ritu Sharma and today we'll discuss a very important topic jo ki hai aapka India-Myanmar Exchange 10 Agreements. India और म्यांमार के बीच में रिसेंटली आपके 10 MoUs जो हैं वो साइन किए गए हैं. सो व्हाट आर दोज 10 MoUs, उनके बारे में आपको जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट है. आपसे मेंस में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है रिगार्डिंग टू योर बायलेटरल रिलेशनशिप बिटवीन इंडिया एंड म्यांमार, राइट. सो आगे बढ़ते हैं और इस टॉपिक को आगे फर्दर कंटिन्यू करेंगे, देखेंगे कौन से एग्रीमेंट्स हैं और क्या सिग्निफिकेंस है इंडिया और म्यांमार के रिलेशनशिप का. पहले आते हैं वाई न्यूज़ पे. सो इंडिया एंड म्यांमार एक्सचेंज 10 MoUs, that is Memorandums of Understanding in different various fields including your energy sector mein infrastructure, health, transport, communication and conservation of tigers and other wildlife. The MoUs were exchanged following detailed talks between Prime Minister Narendra Modi and visiting Myanmar President U Win Myint in New Delhi. The Myanmar President arrived in New Delhi for a 4-day visit pe abhi, right, 26 February ko they have visited. Aapke New Delhi mein inhone visit kariya aur usi visit ke dauran mein aapke India aur Myanmar ke beech mein 10 MoUs sign kiye gaye hain. To unhi ke baare mein details mein padhenge. Pehle jante hain significance of India-Myanmar relationship. So India is the 5th largest trading partner of Myanmar. Bilateral trade between these two countries has witnessed around 8% growth during the year of 2018 and 19, and current trade stands at around $1.7 billion, right? So that means economically India और म्यांमार का relationship जो है वो काफ़ी important है because आपकी growth देखने को मिल रही है. Next, for India, terrorism has been a major security challenge since the mid-1980s, and according to Indian intelligence agencies, separatists and insurgents operating in India's northeast have used Myanmar as a base for their hit and run operations against India. India shares around 1600 किलोमीटर border with Myanmar. So यहाँ पे आप देख सकते हो 1600 किलोमीटर्स का border जो है म्यांमार के साथ share करता है India, right? So that is why आपका geographically भी this is important. And Indian and Myanmar's militaries have jointly undertaken operations to flush out the militants. So basically to eliminate the terrorism and to counter the terrorism attack to India, the relationship between India and Myanmar is very important. Aage badhte hain isi ke significance mein, aakhir kyun important hai Myanmar aur India ka relationship. India also sees Myanmar as a key partner because of its membership of the ASEAN, that is Association of Southeast Asian Nation or ASEAN. That is why also Myanmar ek key partner ki tarah aapka kaam mein aayega. The economically and dynamic bloc that has some of the fastest rate of GDP growth in Asia, right? So that is why economically again this is important because Myanmar is also a part of your ASEAN group. India is also building the Kaladan project, a road river port cargo. So what is this? This is a road river port cargo transport project which aims to link Kolkata to Sitwe in Myanmar and then from Myanmar's Kaladan river to India's northeast. So this is your port, right? That is also an important project for India and Myanmar, right? Next aata hai, Myanmar is also a key component of India's strategy to bridge South and Southeast Asia through BIMSTEC, right? That is your Bay of Bengal initiative for multi-sectoral technical and economic cooperations. क्यों इम्पॉर्टेंट है बिम्स्टेक? बिकॉज इट कंप्राइजेस बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका एंड थाईलैंड एंड ब्रिंग्स टुगेदर 1.5 billion पीपल और 21% ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन एंड अ कंबाइंड GDP ऑफ अराउंड $2.5 trillion. सो दैट इज वाई म्यांमार अगेन इम्पॉर्टेंट बिकॉज इट इज़ अ पार्ट ऑफ बिम्स्टेक. इसीलिए इंडिया और म्यांमार का रिलेशनशिप काफ़ी इंपॉर्टेंट है बिकॉज ऑफ दीज गिवन पॉइंट्स, राइट. सो आप सिग्निफिकेंस देख सकते हो और इसी तरह से आप मेंस में भी आप कंटिन्यू कर सकते हो. बायलेटरल रिलेशनशिप जब आपसे पूछा जाए इंडिया और म्यांमार का क्या सिग्निफिकेंस है, तो ये सारे एरियाज हैं वन बाय वन करके मैंशन किए गए हैं जिनको आप नोट डाउन कर सकते हो. आगे बढ़ते हैं अब हम
10 MOUs पे जो रिसेंटली साइन किए गए हैं आपके इंडिया और म्यांमार के बीच में. सो पहला MOU है ऑन कोऑपरेशन फॉर प्रिवेंशन ऑफ ट्रैफिकिंग इन पर्संस, रेस्क्यू, रिकवरी, रिपैट्रिएशन एंड री इंटीग्रेशन ऑफ विक्टम्स ऑफ ट्रैफिकिंग. सो पहला आपका जो है इट इज़ रिलेटेड टू प्रिवेंशन ऑफ ट्रैफिकिंग. नेक्स्ट आता है एग्रीमेंट रिगार्डिंग इंडियन ग्रांट असिस्टेंस फॉर इम्प्लीमेंटेशन ऑफ क्विक इम्पैक्ट प्रोजेक्ट्स. सो इम्प्लीमेंटेशन ऑफ योर प्रोजेक्ट्स इज द नेक्स्ट एग्रीमेंट. नेक्स्ट पॉइंट है हमारे सामने थर्ड एग्रीमेंट जो है प्रोजेक्ट एग्रीमेंट बिटवीन राखीने स्टेट एंड द एम्बेसी ऑफ इंडिया इन यांगोन फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ इंसिनरेटर इन मराको टाउनशिप हॉस्पिटल एंड कंस्ट्रक्शन ऑफ सीड स्टोरेज हाउसेज एंड वाटर सप्लाई सिस्टम इन गुआ टाउनशिप अंडर राखीने स्टेट डेवलपमेंट प्रोग्राम. सो बेसिकली इट इज़ अ प्रोजेक्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन ऑफ योर सीड एंड द स्टोरेज हाउसेज एंड द वाटर सप्लाई सिस्टम. फिर बढ़ते हैं आपके फोर्थ एग्रीमेंट में प्रोजेक्ट एग्रीमेंट बिटवीन राखीने स्टेट गवर्नमेंट एंड एम्बेसी ऑफ इंडिया इन यांगोन फॉर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बाय सोलर पावर इन 5 टाउनशिप ऑफ राखीने स्टेट अंडर राखीने स्टेट डेवलपमेंट प्रोग्राम. सो पहला आपका था थर्ड वाला, दैट इज रिगार्डिंग टू योर स्टोरेज हाउसेज एंड वाटर सप्लाई. नेक्स्ट इट इज प्रोवाइडिंग इलेक्ट्रिसिटी बाय द मीन्स ऑफ सोलर पावर. सो फिफ्थ हमारा प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट एग्रीमेंट फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ योर क्वायोंग ओफ्लू रोड एंड यांग तोंग क्वापोंग रोड इन बूथे दोंग टाउनशिप अंडर राखीने स्टेट डेवलपमेंट प्रोग्राम. सो दिस इज द कंस्ट्रक्शन ऑफ योर रोड. आगे बढ़ते हैं सिक्स्थ एग्रीमेंट पे. सिक्स्थ है प्रोजेक्ट एग्रीमेंट बिटवीन मिनिस्ट्री ऑफ सोशल वेलफेयर रिलीफ एंड रीसेटलमेंट एंड एम्बेसी ऑफ इंडिया इन यांगोन फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ प्री स्कूल्स अंडर राखीने स्टेट डेवलपमेंट प्रोग्राम. सो दिस इज कंस्ट्रक्शन ऑफ योर प्री स्कूल. सो बेसिकली जो की पॉइंट्स हैं उन पर आप ध्यान रखोगे, जैसे इलेक्ट्रिसिटी और सोलर पावर हो गया आपका, प्री स्कूल हो गया है, रोड कंस्ट्रक्शन हो गया है. सेवेंथ पे आते हैं MOU फॉर कोऑपरेशन ऑन कॉम्बैटिंग टिम्बर ट्रैफिकिंग एंड कंजर्वेशन ऑफ टाइगर्स एंड अदर वाइल्ड लाइफ. सो यहाँ पे आपका हो गया एनवायरमेंट से, कंजर्वेशन से. सो टिम्बर ट्रैफिकिंग हो गया आपका यहाँ पे, कंजर्वेशन ऑफ टाइगर्स एंड अदर वाइल्ड लाइफ हो गया. एट्थ पे आते हैं MOU बिटवीन इंडिया एंड म्यांमार मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रिसिटी एंड एनर्जी फॉर कोऑपरेशन इन द फील्ड ऑफ पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स. तो बेसिकली नेक्स्ट है आपका पेट्रोलियम प्रोडक्ट से रिलेटेड. नाइन्थ पे आते हैं MOU बिटवीन द यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशंस एंड म्यांमार्स मिनिस्ट्री ऑफ ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन ऑन कोऑपरेशन इन द फील्ड ऑफ कम्युनिकेशन. सो नाइन्थ इज रिलेटेड टू योर कम्युनिकेशन. लास्ट टेंथ है MOU फॉर कोऑपरेशन इन द फील्ड ऑफ हेल्थ रिसर्च बिटवीन इंडिया काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च एंड डिपार्टमेंट ऑफ मेडिकल रिसर्च दैट इज मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड सपोर्ट ऑफ म्यांमार. सो लास्ट है आपका रिलेटेड टू योर हेल्थ रिसर्च. सो ये सारे आपके थे 10 एग्रीमेंट्स जो साइन किए गए हैं इंडिया और म्यांमार के बीच में. सो जितने भी आपके की सेक्टर्स हैं उन पे आपको फोकस करना ज़रूरी है, और आपसे प्रिलिम्स में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है और आपका मेंस में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है इसमें से. आगे बढ़ेंगे लास्ट कंक्लूजन और आपके वे फॉरवर्ड पे. सो इंडिया शेयर्स रिलीजियस, लिंग्विस्टिक एंड एथनिक टाइज विद म्यांमार एंड इट इज द ओनली एशियन कंट्री एडजॉइनिंग इंडिया विच प्रोवाइड्स गेटवे टू साउथ ईस्ट एशिया एंड इंडिया इज सीकिंग टू एनहांस इट्स कोऑपरेशन विद म्यांमार इन द लाइन विद इट्स एक्ट ईस्ट एंड नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसीज. सो दैट इज़ वाई इंडिया और म्यांमार के जो रिलेशनशिप हैं दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस. सो ये था आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक और ये थे आपके एग्रीमेंट्स जो साइन किए गए हैं इंडिया और म्यांमार के बीच में. सो थैंक यू फॉर वॉचिंग टुडे सेशन. डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन टू नेवर मिस एन अपडेट.